वो देवियों और सिनेमा, आज हम एक रेसलिंग के सब वीडियो लेकर आए हैं जो ये आपस में लड़ेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो यार चैनल को लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करें यार। चैनल की रीच जो है ना वो कम हो गई है। ओ ये कुत्ता, ओ कुत्ता कुत्ते से लड़ेंगे दोनों। यार मुझे ये पता नहीं चल रहा कि रोमन रेंस का ये दूसरा बंदा मतलब हम शिकल कैसे आ गया। लगता है प्लास्टिक सर्जरी करवा दी है। एक दूसरे को इस तरह देखने में मार देंगे एक तरह। ओ